अगर आपके घुटने में चलते वक्त या फिर सीढ़ियाँ उतरते वक्त आपके घुटनों में कट आवाज़ आ रही है तो आपको ये कुछ एक्सरसाइजेस करनी है जो कि आपको हेल्प करेंगी। आपको सबसे पहले दोनों हाथों में मुट्ठी बनाना है, घुटने के बीच में रखना है, अंदर की तरफ प्रेस करना है जिस भी घुटने में दर्द है और पंजों को अंदर बाहर करना है। 30 से 40 बार करना है। ये आपको हेल्प करेगी आपके कट आवाज़ में। नेक्स्ट एक्सरसाइज, आपको पाँव को ऊपर उठाना है, पंजों को खींच के रखना है, 10 से 15 सेकंड के लिए रोक के रखना है और कम से कम 15 से 20 बार करना है एंड देन रिलैक्स।